तो दोस्तों इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं, जब भी आप बाइक चलाते हैं जो पिछले ब्रेक होते हैं पैर वाले, अगर आप पैर वाले ब्रेक लगाते हैं तो मतलब आवाज़ आती है बहुत अजीब तरह से। देखो अभी आपको हम सुनाने का प्रयास करेंगे, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों वो आवाज़ काहे की होती है अभी आपको हम बताने वाले हैं, दिखाने वाले हैं, लास्ट में दे सकते हैं। पहले आप आवाज़ सुने, ये देखो। इस तरफ दोस्तों बहुत बुरी आवाज़ आती है, बहुत बुरी लगती है, ख़राब भी। दोस्तों देख सकते हैं अभी आपको हम बता रहे हैं क्या ख़राब होता है इसमें। देख सकते हैं ये ब्रेक शू होता है, जो इसके लेदर होते हैं, ये लेदर हार्ड हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए आवाज़ करते हैं। ये ज़्यादा दिक्कत आती है जैसे कि आप बाइक धोते हैं, जब पानी जाता है जब भी ज़्यादा दिक्कत आती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर।